सो हाई गाइस, रोशनी एंड वेलकम बैक टू रोशनी स्टोरीज। तो यहाँ पे आप रियल हॉर किसे सुन सकते हो। अगर आपके पास भी कोई भी ऐसा रियल हॉर किस्सा है ना, तो आप मुझे इस ईमेल आईडी पे शेयर कर दीजिए। मैं बहुत शौक से अपने ऑडियंस से सुनाऊंगी। और अगर आफ्टर दी पैरानॉर्मल हॉरर ये सब में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट ना, तो आप प्लीज़ मेरे चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर दीजिए। यहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग कॉन्टेंट देखने को मिलेगा। तो आज की जो स्टोरी है ना, वो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है और काफ़ी ज़्यादा यूनिक है। ऐसी स्टोरी आपने कहीं भी नहीं सुनी होगी। तो स्टोरी के एंड तक बने रहिए। स्टोरी का सस्पेंस, स्टोरी में बहुत ज़्यादा मज़ेदार एलिमेंट है और ऐसी स्टोरी आपने कभी भी नहीं सुनी होगी। मैं आपको इसकी गारंटी दे कि चलो ज़्यादा देर नहीं करते, स्टोरी की शुरुआत हम करते हैं। तो ये कहानी जो है वो है राकेश। तो राकेश जो है बेसिकली केरला से बिलोंग करता है और ये घटना उसके साथ तब घटी थी जब वो अपने कॉलेज में पढ़ रहा था। वो आर्किटेक्चर कर रहा था और इस समय वो 19 ईयर्स का था। तो ये बैक 2016 की बात है। और राकेश जो है वो अभी अभी नया नया कॉलेज ज्वाइन किया था और वो जस्ट बैंकिंग का था। तो उसके जो फादर है ना, उसे बहुत अच्छा गिफ्ट देते, बहुत अच्छा सरप्राइज देते। इसका पहला बाइक उसके सामने खड़ा था एंड वो जो खुशी था ना, वो अंदर से वो फील, मतलब वो बता नहीं सकता कि कितना ज़्यादा खुशी हो रहा था। अगर एक लड़की हो तो आपको पता होगा कि पहला बाइक का खुशी क्या हो। तो वैसे इसको पहला बाइक मिला था और तब इसके पापा ने उसको कह दिया था कि बाइक का ध्यान बहुत अच्छे से रखना, क्योंकि वो लोग उतने रिच फैमिली से बिलोंग नहीं करते, मतलब मिडिल क्लास फैमिली से थे। और इसलिए उसके फादर ने मतलब इसको बोल दिया था कि ये जो बाइक है ना, उसका ध्यान बहुत अच्छे से रखना और अपना भी ध्यान रखना और अच्छे से चलाना। तो ऐसे ही वो बहुत ज़्यादा खुश था। तो क्या करता है, वो बाइक लेके उसको हॉस्टल जो था ना, उसका जो कॉलेज था उसके घर से थोड़ा दूर था, तो हर दिन अप डाउन करना पॉसिबल नहीं था। तो उसकी वजह से उसके फादर ने राकेश के लिए एक हॉस्टल देखा था जो कॉलेज से अच्छा, मतलब 1-2 मिनट के डिस्टेंस पे था। और उसके फादर ने इसको ये भी बोला था कि तुम बाइक हॉस्टल लेके जाओ और हर दिन वहाँ से अप डाउन करना, मतलब बाइक से ही अप डाउन करना, लेकिन बाइक से इसको मिनिमम एक मिनट ही लगता है, 1-2 मिनट। तो इसलिए उसके फादर ने इसको बाइक दे दिया। वो राकेश बहुत ज़्यादा खुश था और राकेश अपना मतलब हॉस्टल भी देख लिया था। 1 हफ्ता उसको हो गया था हॉस्टल में और फिर वो घर आया था, तब उसके पापा ने उसको गिफ्ट किया था। तो राकेश बाइक लेके हॉस्टल में जाता है, हॉस्टल में पहुँचता है, अपने जितने भी हॉस्टल में फ्रेंड्स बनाया था ना, फ्रेंड्स को दिखाता है। तो कुछ फ्रेंड्स, जितने भी लोग थे, कुछ लोग उससे जेलस भी थे, क्योंकि बाकी लोगों को इतना जल्दी उनको बाइक नहीं मिला था और उतना उन लोगों के बाद किसी के पास बाइक था भी नहीं हॉस्टल। इसलिए बहुत ज़्यादा लोग जेलस भी थे और कुछ लोग भी थे वो लोग खुश भी थे, क्योंकि वो राकेश के क्लोज फ्रेंड्स थे और वो लोग ट्रैवल कर सकते थे बाइक से राकेश लोग। तो ऐसा ही होता है, राकेश अपना पहला राइड लेने के लिए जाता है हॉस्टल से। तो वो उसका एक सीनियर होता है मधु नाम करके, एक लड़का ही है, उसका नाम मधु है। तो वो उसके साथ प्लान करता है कि उसके साथ वो इवनिंग में जाएगा और अपने हॉस्टल से थोड़ा दूर जाके वो ट्रैवल करेगा। और उस समय जो मौसम था ना, वो रेनी सीजन था और बारिश रुका ही था। बारिश बहुत देर से हो रहा था, सुबह से बारिश हुआ था, लेकिन फिर शाम में इतना बारिश रुक गई। तो मौसम बहुत अच्छा था। राकेश को इस टाइप का मौसम बहुत ज़्यादा अच्छा लगता था। प्लेजेंट विंड जो निकलता है, मिट्टी का जो स्मेल होता है, वो बहुत ज़्यादा उसको पसंद था ये सीज़न। तो इसकी वजह से वो डिसाइड करता है कि वो अपना बाइक लेके मधु के साथ प्लान करेगा और जाएगा और फिर जैसे ही रात होने लगेगा वो वापस चला आएगा। तो ऐसे ही होता है, बाइक लेके वो निकलता है और मतलब घूमते घूमते बाइक का पहला बाइक का इतना एक्साइटमेंट था ना उसको कि वो इतना ज़्यादा आगे चला जाता है, इसको समझ नहीं आता। वो और मधु लोग बहुत ज़्यादा एंजॉय कर रहे होते हैं बाइक पे। और मधु एक ब्लूटूथ स्पीकर अपने हाथ में रखता है, वो पीछे बैठा होता है बाइक में और वो बहुत ज़्यादा अच्छा हम ट्रैवल कर रहे थे और रास्ता बहुत अच्छा क्लियर था। हम लोग बाइक में गाना वाना चला के चल रहे थे और उनको पता ही नहीं चला कब वो लोग हॉस्टल से 15 से 17 किलोमीटर आगे आ गए। वो लोग इतना आगे आ गए कि एक गांव टाइप का एरिया आ गया वहाँ। वो लोग इतना आगे आ गए थे, वो लोगों को वो इतना अच्छा एटमॉस्फेयर, इतना अच्छा फीलिंग आ रहा था ना वो लोग को समझ में ही नहीं आया कि लोग इतना आगे चले आए। तो ऐसे ही हुआ, लेकिन फिर बाद में उन लोगों को रियलाइज़ हुआ 8:30 बज गया था और बहुत ज़्यादा अंधेरा हो गया था। राकेश ने बताया कि अगर आप केरला से होना तो आपको पता होगा कि केरला का जो रोड्स है ना, वो काफ़ी ज़्यादा मतलब नैरो रोड से, काफ़ी पतला रोड से और बहुत ज़्यादा डार्क इन रोड से, बहुत जंगल से घिरा हुआ रोड से, तो बहुत ज़्यादा अंधेरा हो जाता है। जितना नॉर्मल जगह में 8:30 बजे अंधेरा नहीं होता ना, उतना वहाँ पे बहुत ज़्यादा अंधेरा हो जाता है। तो ऐसे ही बहुत ज़्यादा अंधेरा हो गया था और रोड एकदम खाली था और राकेश और मधु के दोनों को ही वॉशरूम आ गया था। दोनों को ही मतलब
उन लोगों को पी करना था, तो इसकी वजह से उन लोगों ने बाइक को रोक दिया और राकेश और राहुल दोनों तो आनंद निरीक्षण में चले गए। और फिर राकेश पहले चला आता है, राकेश अपना काम कब खत्म करते हैं तो पहले चला आता है बाइक के पास, बाइक को लोग रोकते हैं और बाइक और वो पहले चला आता है। वो अचानक से देखता है कि मधु जो है वो गायब है। मतलब राकेश बहुत देर से ही आया था और देखा कि मधु अभी तक नहीं आया है। वो मधु के लिए 5 मिनट वेट करता है, 10 मिनट वेट करता है, लेकिन मधु का कोई नामो निशान नहीं है, मधु तो आया है। और वो बहुत ज़्यादा पैनिक हो गया था, उसको समझ नहीं आता कि क्या करे। वो झूठ से वहाँ पे चिल्ला रहा है मधु सर की। तभी अचानक से मधु एक पेड़ के पीछे छुपा रहता है, अचानक से वो निकल जाता है और वो अचानक से इसको राकेश को बहुत ज़्यादा डरा देता है। राकेश बहुत ज़्यादा गुस्से में होता है, बहुत ज़्यादा डिस्ट्रिक्ट उसको मतलब तो सोच रहा है कि एक रात का 8:30 बज चुका है और ये बंदा को अभी मजाक करने का सेंस इसको लग रहा है। इतना ज़्यादा अंधेरा हो चुका है, इतना ज़्यादा मतलब हॉन्टेड हो चुका है। राकेश का हालत बहुत ज़्यादा खराब था, ना वो मधु की बिना निकल सकता था और ना ही वो मतलब वेट करके वहाँ पे इंतजार कर सकता था कि मधु कहाँ गया कहाँ नहीं। इसको बहुत ज़्यादा डर लगा था। तो फिर मधु आता है, मधु इसको मतलब होता है कि ये फ्रैंक था, सॉरी, और ऐसे ही करके वो लोग बाइक को आगे चलाते हैं कि बहुत ज़्यादा अंधेरा हो गया तो वो हॉस्टल वापस भी जाना। तो ऐसे ही होता है, वो लोग बाइक को चलाने लगते हैं। तो राकेश का ना बाइक एकदम नया था, मैंने आपको जैसे बताया वो पहला इसके एक दिन पहले ही बाइक लिया और ये नेक्स्ट डे यहाँ पे आके चलना शुरू कर चला है। तो ऐसे ही चला रहा है। रास्ते में क्या होता है ना कि बाइक का ना एक अपर वाला लाइट होता है और एक नीचे वाला छोटा सा लाइट होता है। इसका मैं पिक्चर आपको यहाँ पे दे दूँगी, वहाँ पे आप देख लीजिए। तो वो जो छोटा वाला लाइट होता है ना, उसके नीचे वाला अंडर लाइट वो ना वो जलता ही नहीं। वो अचानक से चलते चलते चला रहा है और लाइट जल रहा है, अचानक से चलते चलते लाइट बंद हो जाता है, चलते चलते ही लाइट बंद होता है। राकेश का हाल बहुत ज़्यादा खराब। राकेश इसलिए नहीं डर गया था कि अचानक से क्या हो गया, अचानक से लाइट बंद हो गया। उसको इसका ज़्यादा डर था कि अचानक से पहले नया बाइक का लाइट को क्या हो। उसको अंधेरे से उतना ज़्यादा डर नहीं लगा जितना उसका नया बाइक का एक्सपेंस होने वाला है, वो इसका उसको बहुत ज़्यादा डर लगा। तो ऐसे ही वो बोलता है, मधु को बोलता है कि देखो अचानक से लाइट को क्या हो गया। मधु भी देखता है, मधु भी बोलता है अरे यार नया बाइक है, उसको इतना अच्छा मतलब इतना अचानक से इतना एक दिन का बाइक को कैसे ऐसा हो। राकेश बहुत ज़्यादा अपसेट हो जाता है। फिर समझ गया था कि अचानक से ये वाला अंडर लाइट को क्या हो गया। ऊपर वाला जो लाइट था ना, हेडलाइट, वो तो बोला चल रहा था, लेकिन जो इसके नीचे वाला लाइट था ना, वो लाइट स्विच हो गया था, पता नहीं क्यों। तो मधु सोचता है कि मे भी कुछ बल में कुछ प्रॉब्लम हो ही सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो इसकी वजह से वो मधु जो है राकेश को कन्विंस करता है, राकेश को थोड़ा सा फैम करता है, कोई नहीं हम लोग सुबह जाके मैकेनिक को दिखा लेंगे। तो ऐसे ही होता है, वो लोग डिसाइड करते हैं कि कल जाएंगे और कल जाके सुबह में मैकेनिक को दिखाएंगे फिर क्या करना है क्या नहीं। वो ऐसे लोग ड्राइव करके वो लोग अपना हॉस्टल पर मच जाते हैं और मधु अपने रूम में चला जाता है और राकेश अपना उसका फर्स्ट रूम होता है तो वो अपने फर्स्ट रूम में चला जाता है और थोड़ा देर बैठता है और बैठने के बाद वो सोने चला जाता है। उसको बहुत थक भी गया था, उसको नींद आ रहा था तो वो सोने चला जाता है। और ऐसे उसका रात में आँख खुलता है। उसने एकदम एग्जैक्ट टाइम भी दे दिया था, उसके बगल में उसका फ़ोन था तो उसको मतलब उसने एग्जैक्ट टाइम दे दिया। तो एग्जैक्ट जब वो उठता है तो वो देखता है कि रात का 2:12 बज रहा है, 12 AM हो रहा है और उसका अचानक से नींद खुल जाता है। उसको बहुत ज़्यादा जोर से मतलब ना किसी का आवाज़ नहीं, जैसे कोई रो रहा है, बच्चा, कोई छोटा सा बच्चा बहुत ज़्यादा जोर से रो रहा है या चिल्ला रहा है, उसकी वजह से उसका नींद खुल जाता है। इस चीख की वजह से, इस क्राई की वजह से उसका नींद खुल जाता है। तो वो उठता है और वो सोचता है कि मे भी कॉरिडोर में कुछ है, तो वो बाहर जाके देखता है, अपने गेट के बाहर जाके देखता है कॉरिडोर का सब लाइट वाइट जो है वो सब कुछ जला हुआ है और कोई प्रॉब्लम नहीं, वहाँ पे कोई बच्चा भी नहीं है। ये सब देख के उसको कहाँ से आवाज़ आ रहा है, आवाज़ अभी भी आ रहा है, ऐसे देखिए आवाज़ बंद हो गया, आवाज़ अभी भी आ रहा है। तो वो बंद करके अपने दरवाजे अंदर आ जाते हैं, अपने रूम को लॉक कर देता है। फिर उसको रियलाइज होता है कि जो आवाज़ है ना वो खिड़की के पास से आ रहा है, तो वो विंडो के पास जाता है एंड विंडो के पास देखता है। वो एक अंधेरा में एक छोटा सा लड़का दिखाई दे रहा है, जो कॉलेज का जो हॉस्टल का जो बाउंड्री है ना, बाउंड्री के बाहर ही वो लड़का खड़ा है, बाउंड्री के जिस पकड़ी छोटा सा 10 ईयर का बच्चा होगा, उसको वो दिखाई दे रहा है। जस्ट उसके स्ट्रेट आंखों में देखता है, वो जो बच्चा है ना वो स्ट्रेट उसके राकेश के आंखों पे देख रहा है और उसी को देखते चिल्ला रहा है, एज इफ वो उसी को ढूंढ रहा हो। ऐसा नहीं कि वो किसी और को ढूंढ रहा है या कहीं खो गया, वो तो उसी को देख के चिल्ला रहा है, उसी को देख के वो रो नहीं रहा है, वो उसको देख को चिल्ला रहा है और कुछ सेकंड करने की कोशिश कर रहा है। ऐसा उसको राकेश को फील।
राकेश अचानक से सोचता है कि ये बच्चा अचानक से कहाँ से आ गया, वाई ऑन अर्थ ये बच्चा मुझे क्यों देख के ऐसे चिल्ला रहा है, और अचानक से क्या हो गया, रात का 2 बजे। बहुत ज़्यादा डर जाता है वो, और उसको समझ नहीं आता है। तो वो अपना चश्मा पहना था, तो वो अपना चश्मा निकालता है और चश्मा को साफ करता है, चश्मा को साफ करके पहनता है। और वो देखता है ना कि जो बच्चा है ना वो सब कुछ हाथ में उठा के दिखा रहा है, एक छोटा सा चीज़ है हाथ में उठा के वो दिखा रहा है। लेकिन राकेश को उतना दुख से समझ नहीं आ पा रहा है कि वो छोटा सा चीज़ क्या है। वो कुछ दिखाने की कोशिश कर रहा है, कुछ देने का कोशिश कर रहा है। तो राकेश को कुछ भी समझ नहीं आ रहा कि उसको इतना अंधेरा भी है। तो वो क्या करता है, अपना रूम का जो लाइट है ना उसको ऑन करता है, और रूम का जैसी लाइट ऑन करता है फिर वो खिड़की के पास ज़्यादा देखने के लिए, वो देखकर अचानक से वो बच्चा अचानक से गायब हो गया। कोई नहीं है वहाँ पे, और वो जो मतलब आवाज़ आ रहा था चिल्लाने का, रोने का, वो भी कम हो गया है, और बच्चा भी अचानक से गायब हो अंधेरे में। ये सब सोच के वो बहुत ज़्यादा घबरा गया होता है। एक तो वो सोचा था, एक तो पहले ही टेंशन था, एक तो मेरा बाइक के साथ ऐसा कुछ हुआ, उसके ऊपर से ये बच्चा भी दिखाई दे रहा, कहाँ से टेंशन में पड़ गए। वो इतना थका हुआ था कि उसने कुछ समझ भी आया, कुछ सोच लिया, और वो अचानक से अपने बेड पे गया और उसको अचानक से नींद आ गया, चार से वो सो गया। फिर क्या होता है, राकेश ना मुड़ने का कोशिश कर रहा है, आधा रात का बाद राकेश अपने मतलब करवट लेने का कोशिश कर रहा है, सीधा सोया हुआ है और करवट लेने का कोशिश। अचानक उसको क्या फील होता है कि उसकी चेस्ट पे कुछ भारी भारी से लग रहा है, बहुत ज़्यादा भारी से लग रहा है, और उसकी वजह से वो टर्न नहीं कर पा रहा, उसकी वजह से वो बोल भी पा रहा। वो अंदर वो मतलब अपने होश में है, वो माइंड में होश में है, लेकिन वो इतना ज़्यादा डरा हुआ है ना कि वो अपना आँख नहीं खोलना चाह रहा, वो देखना नहीं चाह रहा कि इसके चेस्ट पे क्या बैठा हुआ है, उसकी बॉडी पे क्या बैठा हुआ है, जिसकी वजह से वो बोल नहीं पा रहा, वो बहुत ज़्यादा डरा हुआ है, बहुत ज़्यादा डरा हुआ है, मतलब उसको आँख खोलना ही नहीं था। लेकिन फाइनली एक टाइम के बाद एक फूल जाता है ना, आपको खोलना ही पड़ेगा कि आखिर फाइनली है क्या, देखना है उसको, अगर जो भी है उससे पीछा भी छुड़ाना है। उसके वजह से वो अपना आँख खोलता है, और जैसे ही आँख खोलता है उसका हालत टाइट, इसको दिखाई देता है वही बच्चा जो नीचे खड़ा था ना, वो आके इसके चेस्ट पे बैठा हुआ है, वो आके इसके चेस्ट पे बैठा हुआ है, और उसके हाथ में बल्ब है, एक छोटा सा बल्ब है, और वो बल्ब जल रहा है विदाउट कोई इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन का, वो बल्ब अपने आप से ग्लो कर रहा है। ये सब देख के राकेश का जो हाथ है ना वो जब बहुत ज़्यादा टाइट हो गया था, वो चिल्लाने का कोशिश कर रहा है। उसको समझ नहीं आ रहा है कि वो नींद में है, कि वो हैलुसिनेट कर रहा है, कि क्या हो रहा है, रियलिटी में हो रहा है कि नींद में, उसको कुछ भी नहीं पता है। और वो बस चिल्लाने का कोशिश कर रहा है, लेकिन उसको लग नहीं रहा कि वो चिल्ला पा रहा है, उसको मेरी से आवाज़ निकाल पा रहा है, तो वो बहुत जोर से चिल्लाने का कोशिश करता है। और वो जो बच्चा है ना वो उसको बोलता है कि देखो ये तुम्हारा है, मैं तुम्हें ये वापस देने आया हूँ, मुझे बस थोड़ा सा खेलने का मन था, इसलिए मैंने तुम्हारे साथ प्रैंक किया, इसलिए मैं तुम्हारे साथ खेल रहा था, मजाक कर रहा है। अब मैं जो चीज़ है ना तुम्हारा, मैं तुम्हें वापस नहीं देने। राहुल बोल रहा है क्या है भाई तू हट, मतलब राहुल बोलना है पुलिस तरफ तो कुछ बोली, पर राकेश बोल रहा है पुलिस कर रहा है कि प्लीज़ चले जाओ, प्लीज़ यहाँ से हटो। फिर कुछ समझ में नहीं आ रहा कि क्या बोल रहा है बच्चा, क्या कर रहा है। तो बच्चा क्या करता है ना कि उसका मन को राकेश का मन को मतलब ऐसे समझता है, और उसमें वो बल्ब है ना, वो जो भाई उसका बल्ब था, वो बल्ब वो उसके अंदर फिसाने का कोशिश करता है, उसके मुंह के अंदर फिसाने का कोशिश, फिसाने के अंदर कोशिश कर रहा है, ठूस रहा है उसके अंदर, राकेश के मन के अंदर वो बल्ब वो घुसाना है। राकेश इस समय नज़ारा अपने मंतर वो अपने आंखों से देख पा रहा है, और वो ना चिल्ला पा रहा है ना कुछ बोल पा रहा है। फिर अफ्ता हो जाता है, और फिर राकेश का नींद अचानक से खुल जाता है, अचानक से उसका नींद खुल जाता है। एक मतलब डोर बैंग हो रहा था, डोर बैंग होने का आवाज़ की वजह से इसका नींद खुल जाता है अचानक से, और वो फ़ोन अपना उठाता है और देखता है 3 फ्लोर है, और वो डोर पे बहुत ज़्यादा बैंग हो रहा है, बाहर के लोग बहुत ज़्यादा चिल्ला के उसको उठाने का कोशिश कर रहे हैं। तो वो बाहर निकलता है, डोर खोलता है, जितने भी मतलब वहाँ पे हॉस्टलमेट्स हैं उसकी, वो पूछते हैं उससे कि क्या हुआ, तुम बहुत जोर से चिल्ला रहा है, बहुत जोर से चिल्लाने का आवाज़ है, हम लोग देखते हैं कि तुम ठीक भी हो कि नहीं। राकेश को तो नींद में लग रहा था कि वो चिल्ला नहीं पा रहा, उसका मुँह से कुछ आवाज़ नहीं निकल रहा, लेकिन एक्चुअली जितने भी हॉस्टलमेट्स हैं, जितने भी बगल के वाले लड़के थे ना, वो लोग आते हैं और वो बोलते हैं कि हमारा आवाज़ बहुत जोर से पूछ रहा था, तो बहुत जोर से चिल्ला रहा था, इस वजह से वो देखने आ गए। तो राकेश क्या बताए कि सब किया हुआ, उसको किसी भी नहीं पता है कि उसके साथ ये रियलिटी भी हुआ कि वो सपना देख रहा था, तो वो किसी को कुछ बता ही नहीं पाया। वो बोला कि नहीं मैं ठीक हूँ, मैं भी कुछ सपना अपना होगा, इसकी वजह से वो लोगों को भी भेज देता है वापस, सब अपने रूम में वापस चले जाते, और राकेश अपने रूम में आ जाता है, और समझ नहीं आ रहा कि हुआ क्या, उसके साथ ये हैलुसिनेट कर रहा, ये स्लीप पैरालिसिस था, नींद था, ड्रीम था, कुछ उसको कुछ ही समझ नहीं आ रहा। वो था ज़्यादा डरा हुआ है, इतना ज़्यादा डरा हुआ है क्योंकि उसको नहीं लग रहा था कि वो नींद है, वो जो हो रहा था ना वो एकदम रियलिटी से लग रहा।
कोई भी नहीं बता पाया कि वो बोलता है, राकेश अपना एक्सपीरियंस बताता है कि कोई भी नहीं डिस्क्रिमिनेट कर पाया कि वो रियलिटी था, कि वो असलियत होना था, कि इनकी वो जो लड़का था और जिसको मैंने छीना था ना, वो एक्चुअली में उसके सीन हुआ था यहाँ पे तेल। तो उसको कुछ भी समझ नहीं आया, लेकिन जैसे वो नींद से उठा, कोई भी लड़का नहीं है, कुछ नहीं है, वो अचानक से हॉस्टल होकर नींद से उठ के और चिराने उन्नों का आवाज थी, वैसे उठ गया। तो ऐसे ही होता है। और राकेश तो उस दिन सो नहीं पाता है, वो मतलब अपने हाथ मन पे फोन लेता है, मे बी हिमांश का फोटो था उसके पास, तो फोटो लेके मतलब बैठा रहता है अपना फोन को, और फोटो लेके वो बैठा रहता है एकदम। और वो बोलता है कि वो पूरा रात सो नहीं पाया दिन से, और सुबह 6 बजे तक वो इंतजार करता है, पूरा रूम का लाइट्स ऑन रहता है, और सुबह 6 बजे तक वो ऐसे बैठा रहता है। उसको इतना डर लग गया था कि अगर वो सोएगा तो फिर से सब कुछ ना कुछ हो जाएगा। तो सुबह जैसे ही 6 बजता है, वो मधु को जाता है, मधु के रूम में जाता है, उसको दम जोर से करके उठाता है। मधु तो उठा नहीं जा रहा था, मैं जल्दी तो उठा नहीं चाह, फिर भी वो मधु को जोर से उठाता है और उसको मतलब बोलता है कि चलो मधु, मतलब मुझे बाइक का दिया कि ना बहुत ज़्यादा टेंशन हो रहा है। वो जाते हैं मैकेनिक के पास, वो लोग शोरूम जाने वाले थे, लेकिन शोरूम वहाँ से बहुत ज़्यादा दूर था, 25 किलोमीटर का दूरी के कारण। तो इसकी वजह से राकेश ने प्लान किया फिर वो शोरूम नहीं जाएगा, यहीं पे अगर सामने के अगर अगल बगल मैकेनिक से कुछ हो जाता है और एक्सपेंस का अगर खर्चा भी कम पड़ता है, तो वो यहाँ के एक मैकेनिक से वो करवाने रखो। तो कैसे कैसे वो लोग उठते हैं सुबह 6 बजे और फिर मैकेनिक के पास जाते हैं। मैकेनिक तो अपनी दुकान नहीं खुला हुआ था उस समय, और मैकेनिक को भी वो लोग उठाते और उसका भी दरवाज़ा बैंड कर वो लोग उठा देते हैं। तो मैकेनिक आता है और ये जो बाइक का वो ना खोलने का कोशिश करता है, इसको बताता है, वो लोग राकेश उसको बताता है कि ऐसा ऐसा हुआ, कल ही मैंने नया बाइक लिया और आज इसका बल्ब के साथ ऐसा सब कुछ हो रहा है। तो मैकेनिक बताता है, तो मैकेनिक बोलता है, मैकेनिक भी सोच पड़ जाता है कि कल का लिया हुआ बाइक आज ऐसे कैसे हो सकता है। तो मैकेनिक भी क्या करता है, वो भी जो हेडलाइट का जो वो एरिया था ना, वो उसको बहुत ज़्यादा स्क्रू से मतलब लॉक किया होता है, बहुत ज़्यादा स्क्रू था। राकेश कहता है कि उसने ना जो हेडलाइट वाला पोस्ट हुआ बहुत ज़्यादा स्क्रू से लॉक किया हुआ था। तो मैकेनिक को खोलते खोलते वो अपने मतलब जो भी चीज़ था उस खोलते खोलते उसको आधा घंटा हो गया उसको पूरा प्रोडक्ट को निकालने में, पूरा वो जो शीशा उसको निकालने में और देखने में। जैसे ही वो निकालता है मैकेनिक, जैसे ही वो चीज़ निकालता है उसको बाहर निकालता है शीशा, तो वो देखता है कि जो नीचे वाला बल्ब है ना, वो छोटा वाला बल्ब वो है ही नहीं, फ्यूज़ होना तो दूर की बात, वो वहाँ पे प्रेजेंट ही नहीं। मैकेनिक शॉप, मैकेनिक पूछता है कि तुमने मतलब जब परचेज किया ये बाइक शोरूम से, तब तुमने देखा था ना कि ये इसमें बल्ब था भी कि नहीं था, क्योंकि ये इतना एक दिन का बाइक को कौन कहाँ से बाइक जाए कहाँ सुन जाएगा। तो राकेश को पता है, राकेश को भी पता है, मधु को भी पता है कि कल तो वो चला रहे थे, तो बाइक का जो लाइट था, अंडर लाइट जो था वो जल रहा था, और अचानक से रास्ते में चलते चलते वो बंद हो गया, और चलते चलते बंद भी हो गया था, और उसके बाद थोड़ा दूर चलने के बाद वो लाइट ऑन भी हो गया था। लेकिन राकेश बहुत ज़्यादा वरिड था, उसकी वजह से वो मैकेनिक के पास आया उसको दिखाने के लिए। तो वो बोलता है कि नहीं ऐसा तो कुछ भी नहीं है, मैंने तो शोरूम में चेक करके लिया था, मैं जब गाड़ी भी चला रहा था उसमें भी लाइट जला था, चार्ज चलाते चलाते रास्ते में ही लाइट बंद हो गया, उसकी वजह से हम आपके पास दिखाने हैं। तो हाँ, मैकेनिक बोलता है कि थोड़ा सा अजीब सा बात है, क्योंकि बल्ब अचानक से गायब कहाँ से हो जाएगा, और कोई भी इंसान रहेगा तो उस खोलने के लिए वो एक बल्ब ही तो जाएगा, तो उसको चलाना होगा, क्योंकि पूरा बाइक को ही चला लेगा, वो इतना मेहनत करेगा। बोले बोला ना कि आधे घंटे तक वो शीशा को खोलने का कोशिश की, उसके बाद जो भी था वो फार का पोस्टर उसको खोलने का कोशिश किया, उसके बाद जाके वो खुला। और राकेश बोलता है कि इंसान के पास प्रॉपर इंस्ट्रूमेंट भी होना चाहिए, प्रॉपर एक चीज़ भी होना चाहिए उसको खोलने के लिए। तो कौन इतना मतलब अगर कॉलेज में भी कोई बदमाशी करता है तो कौन इतना मेहनत करेगा कि उसको खोलेगा, उसके बाद उसमें से बल्ब निकालेगा या कुछ करेगा और फिर मतलब बाइक को छोड़ देगा। अगर उसको कुछ डैमेज ही करना था तो बहुत कुछ डैमेज कर देता है, बाइक को छुड़ा ही देता है, कुछ भी कर ले। कौन इतना मेहनत करके उस बल्ब को निकालेगा। उस बल्ब का कॉस्ट भी मतलब जो मैकेनिक बताता है कि बहुत ज़्यादा मतलब नॉमिनल कॉस्ट है, कोई भी निकालते हुए बेचने का कोशिश नहीं करे, उतना कॉस्ट क्यों नहीं है वो लाइट। तो राहुल को भी सब जो राकेश है ना, और राकेश को समझ में आता है कि क्या माजरा है। जब राकेश को पता चलता है तो मधु सोचता है ना कि मे बी जो लाइट है ना, वो जो छोटा वाला लाइट है ना, वो मतलब टूट गया है, वो क्रैश हो गया और एकदम चूमसिंग हो गया है। लेकिन फिर मैकेनिक बोलता है कि नहीं ऐसा कुछ बात नहीं है, यहाँ पे कोई भी टुकड़ा नहीं है, कोई भी लाइट का टूटा हुआ टुकड़ा नहीं है। तब राकेश को स्ट्राइक करता है। राकेश ये बात मधु को भी नहीं बताया होता कि इसके साथ रात में ऐसा कांड हुआ था, ऐसे बच्चा उसको दिखाता है। अब तब राकेश को स्ट्राइक होता है कि वो जो बच्चा था वो बाइक लेके आया था और वो उसको दे रहा था, उसको वापस करवा कि लो तुम्हारा ये तुम्हारा ये चीज़ है, मैं तुम्हें वापस नहीं आया। कब जाके राकेश को स्ट्राइक होता है, इसको समझ में आ गया था कि एक्चुअली माजरा है क्या।
उसको तो अंदर में समझ आ गया होता है, लेकिन वो मंत्री को भी नहीं बताता है। और फिर मैकेनिक बोलता है कि ये छोटा सा चीज़ है, मैं बल्ब लेके आता हूँ और उसको फिक्स करके मैं तुमको तो दे दूँगा। तो मैकेनिक ने कुछ पैसे लिए और उसका एक नया बल्ब ला के उसमें फीस किया और उसको कुछ करके वो दे दिया। तब उसको समझ मतलब राहुल एकदम शॉक में चला गया कि एक्चुअली में ऐसा हुआ, कोई फोर्स था जो बाइक 10 साल का बच्चा तो ये सब खोल के निकाल के ये सब नहीं कर सकता, या खिड़की से खान के वो आएगा और राहुल मतलब राकेश को इतना रात में डराएगा या ऐसा कुछ करेगा। और अपेरेंटली वो घोस्ट ही था, जो भी एक्सपीरियंस हुआ वो घोस्ट था, कुछ सुपर नेचुरल था जो उसके साथ हुआ। फिर लास्टली वो मदन के साथ शेयर करता है और मदन पर भी यकीन हो जाता है कि हाँ ये एक मतलब सुपर नेचुरल एक्सपीरियंस ही था। क्योंकि अगर किसी को चुराना भी होता, वो अचानक से लाइट रास्ते में बंद होता है और कुछ देर तक बंद रहने के बाद फिर से वो लाइट जलने लगता है। जब वो रास्ते में ही होता है अचानक से लाइट बंद होता है, फिर से अचानक से वो लाइट जलने लगता है और फिर सुबह में वो लोग दिखता है कि लाइट है ही नहीं। जब मैकेनिक के पास जाते हैं लाइट ठीक कराने, फिर लाइट वहाँ पे गायब है, लाइट है ही नहीं। तो फाइनली राकेश भी ये सब चीज़ में बिलीव नहीं करता था, लेकिन ये सब कुछ होने के बाद उसको भी बिलीव हो गया कि ऐसा कुछ चीज़ होता है। तब से उसको मतलब रात में सोने में इतना ज़्यादा डर लगता था ना, लेकिन फिर भी उसको मैनेज करना था। वो अभी नया नया कॉलेज ज्वाइन किया था, उसको कुछ ना कुछ अपने अंदर को भगाना था। तो किसी भी तरह से वो मैनेज करता है और वहाँ पे स्टे करता है। एंड वो सोच रहा होता है कि इसका बाइक ही वांटेड है, या वो जगह जो गया था वो जगह वांटेड है, या उसका कॉलेज वांटेड, या उसका हॉस्टल वांटेड है। वो कुछ भी मतलब समझ नहीं पाया कि एक्चुअली में था क्या वो चीज़। एंड so this was the end of the story guys, and I hope you like it. अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एंड इस वीडियो को शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने फैमिली के साथ। एंड मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। एंड टिल देन टेक केयर, बाय।